हेलो गाइस, अपने पास है चार बाइक, सॉरी। ये देखो, शाबाश बेटा। माउजर और मॉन्स्टर, चारों की आवाज सुनाने वाला हूँ। सबसे लास्ट में जो उसको खड़ी है ना, उसमें लग रहा है एकरा का एग्जॉस्ट। पहले इसकी सुनाऊंगा, फिर इसकी, और लास्ट में उसकी, ठीक है। तो ये थी अपनी पैंथर, और भाई ये तो रैक थी। देखो, इसको देखना, इसकी आवाज तेज है गाइस। तो हम माउजर की सुनते हैं। इसकी और पैंथर की तो सेम सी है, इनमें एग्जॉस्ट तो लग नहीं रहा। तो अब बारी है एक्रा पॉविक एग्जॉस्ट की। इसमें भाई कोई डीवी कलर नहीं लग रहा, इसमें डीवी कलर हटा रखा है।